लेके आ चुके हैं। चिड़ियां भी इतनी ज्यादा, कबूतर भी इतने ज्यादा। ओ भाई साहब मुझे तो कुछ हो रहा है भाई। ये देखिए कितना भर के लेके आया त्राप। क्या बात है यार त्राप तुम्हारी। माशाल्लाह देखिए यार कितने ज्यादा बर्ड्स हैं हमारे, ये सारे के सारे आजाद। कैसे एक साथ आजाद 20 करें? दरवाजे खोल देंगे फिर वो निकलते रहेंगे। चलो ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों हम ना इन स्पैरोज को आजाद करेंगे। अब कर भी दो भाई। 10-12 तो 10-12 वैसे ही उड़ गई हैं हमारी। सारे दरवाजे हो गए यार, देखिए कितना प्यारी लगी। निकालो निकालो निकालो, नीचे से भी सॉरी चिड़िया जा रही है यहाँ से। बहुत ही और अच्छी लग रही है ये।